अरे तो ले रे भाई उड़गा में सवेरे 6 बजे। आज जारावाटा में दे गाँव के अंदर उधर साइड है मेरी, साल भर पहले मैंने वहाँ पे टीन शेड मारा था, उधर उन्होंने जरा सा काम निकाल दिया, बोले इतना इतना ऐसा ऐसा करने का, बोले आ जाओ बोले भाई झापाड़ी से। तो हिल पड़ ले बोले कि जा रहा मैं, कारीगर का काम ही नहीं हुआ, कारीगर में ही चू साला जरा सा घंटा पर काम करा मैंने तो डायरेक्ट लाइट ही चल गई भाई। लाइट इतनी बुरी हुई कि 2 घंटे लाइट आई नहीं। ये देखो लाइट के इंतजार में पूरा फंसर गया हुआ हमें, ऐसी काम होगा अपना। 2 घंटे साला इंतजार करा, लाइट चली आई नहीं, निकल गया मैं दूसरे साइड पे जाने के लिए। क्या करते आप रुक के वहाँ पे दूसरे साइड पे जाके मैंने कुछ वीडियो निकाला नहीं करके। आज के लिए इतना ही, कल मिलते नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।